क्या आप या आपके आसपास कोई खर्राटे मारता है? मैं आज आपको ऐसे सिम्टम्स बताने वाली हूँ। अगर वो सिम्टम्स आपके खर्राटों के साथ हैं तो ये ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया हो सकता है। हाय, आई एम डॉक्टर रूपाली लाहौरिया, कंसल्टेंट पल्मोनोलॉजी एंड क्रिटिकल केयर, क्लियर मेडी बारा हॉस्पिटल, खरड़। अगर खर्राटों के साथ आपको सुबह सर में दर्द, दिन भर ज़्यादा नींद आना और रात को डिस्टर्ब स्लीप रहती है तो ये निशानियाँ हो सकती हैं ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया की। एक सिंपल सी जांच जिसे हम स्लीप स्टडीज़ कहते हैं वो क्लियर मेडी बारा हॉस्पिटल में होती हैं और उससे पता लगाया जा सकता है कि ये ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया है कि नहीं। अगर ये ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया है तो सिंपल ट्रीटमेंट करके हम अपनी क्वालिटी ऑफ लाइफ सुधार सकते हैं। तो अगर आप या आपके आसपास कोई भी खर्राटे मारता है उसको ये वीडियो ज़रूर फॉरवर्ड करें ताकि वो अपनी क्वालिटी ऑफ लाइफ सुधार सके।